की सबसे तेज चलने वाली रेल है। भारत की सबसे तेज चलने वाली रेल है। दूर दूर का सफर तय करना मानो एक खेल है। सुनो मध्य प्रदेश वासियों, सुनो मध्य प्रदेश वासियों, यदि वंदे भारत के मजे है उठाना तो याद रखो भोपाल रानी कमलापति से 5:55 पर सुबह 5:55 पर वंदे भारत होगी रवाना। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, यू आर द बेस्ट, क्योंकि अब किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं है अपना देश, क्योंकि हमारे पास भी है वंदे भारत जैसी सुपर फास्ट एक्सप्रेस। करते हैं तहे दिल से हम धन्यवाद आपका जो दी आप वंदे भारत।